थोड़ा एक बार ऊपर होइए, मेरी तरफ करवट होइए ना। इधर होगी आपके साइड। जी हाँ, थोड़ा ऊपर होइए। इसको बाहर लाइए। धीरे छोड़िएगा, लूज रखिए। उधर भैया थोड़ा सा और पीछे वही। इससे कुछ आवाज पता चला? इधर पीठ में किया था तो पता चला था? तो बहुत सीधा हो जाएगा। बहुत सारे लोगों को ये होता है कि हम लोग सिर्फ हड्डी को बजा देते हैं और जॉइंट को कट कट आवाज आ जाती है, तो हम लोग इससे मरीज को ठीक करने का दावा करते हैं। ये गलत है। वो सिर्फ हमारा एक हिस्सा है और जो हम लोग वीडियो में दिखाते हैं, क्योंकि क्या है कि सबसे ज़्यादा उसके प्रति लोग ध्यान आकर्षित करता है आवाज़ और इसके लिए, तो इसलिए उसके वीडियो डाले जाते हैं। और सारा ट्रीटमेंट मेथड हम लोग दिखा नहीं सकते, क्योंकि कारण है कि उसको देख करके अन्य कोई भी करना शुरू कर देगा। ये अपने यहाँ सबसे कॉमन है, इसलिए इस गलतफहमी को निकाल दीजिए। बहुत सारे हम ही लोग के डिपार्टमेंट के लोग ये कहने लगे हैं कि हम लोग सिर्फ हड्डी बजा करके ठीक करते हैं, जो ठीक नहीं है, ये है वो है। कैसे ठीक हो जाएगा हड्डी बजा के, और कैसे ठीक हो जाएगा खाली मशीन लगा के? दोनों से नहीं होगा। अच्छा थेरेपिस्ट वही है जिसका मैनुअल थेरेपी जितना अच्छा है। तो मैनुअल थेरेपी अच्छा करेंगे तब जा करके जो है मरीजों में रिजल्ट अच्छे आते हैं। वो भी 10 मरीज देखता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि 10 के 10 ठीक कर दिया। 10 में 7 भी ठीक हो जाते हैं तो हम लोग मानते हैं कि अच्छी बात है। ठीक है, थैंक यू।